हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अवर चैनल DRX मेडी हेल्थ। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हड्डियों को मजबूत बनाने वाली एक ऐसी पावरफुल टैबलेट के बारे में, जो कि अगर आप एक महीने में सिर्फ 4 टैबलेट ले ले लें तो आपकी जो हड्डियां हैं वो लोहे जैसी मजबूत हो जाएंगी। आपकी हड्डियों में जो कैल्शियम की मात्रा है वो कभी कम नहीं होगी और आपकी मसल्स होते हैं वो मजबूत होंगे, आपकी इम्यूनिटी मजबूत होगी, आपकी जो रिकेट्स की समस्या है या गठिया अर्थराइटिस की समस्या है वो नहीं होगी, आपकी जो हड्डियां हैं वो भुरभुरी होती जा रही हैं, कमजोर होती जा रही हैं, वो नहीं होंगी। तो ये सभी समस्याएं आपकी खत्म हो जाएंगी। तो दोस्तों, चलिए बात करते हैं उस पावरफुल टैबलेट के बारे में। फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं, ये है विटामिन D3 यानी कि D3 मस्ट 60 की टैबलेट, जो कि मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल्स कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग की गई है। इसकी MRP है 87 रुपीज 50 पैसा पर 4 टैबलेट और इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट दिया गया वो है विटामिन D3, जिसको हम कोलिकैल्सिफेरॉल भी बोलते हैं, जो कि है 60,000 इंटरनेशनल यूनिट। दोस्तों, ये जो विटामिन D3 है ये हमारी बॉडी में जो कैल्शियम की मात्रा होती है उसको अवशोषित करने का काम करती है, हमारी हड्डियों को मजबूत करने का काम करती है, जो कि एक समस्या होती है ऑस्टियोपोरोसिस, जिसमें हड्डियां बहुत ज्यादा कमजोर हो जाती हैं, जरा सा झटका लगने पर भी फ्रैक्चर होने का खतरा रहता है। तो ऐसी कंडीशन में इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा बच्चों में रिकेट्स की जो समस्या होती है उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें हड्डियां आपने देखा होगा पैरों की लचीली हो जाती हैं, उस समस्या को दूर किया जाता है। इसके साथ साथ जो जॉइंट्स होते हैं जिनमें दर्द रहता है, जिसको हम बोलते हैं अर्थराइटिस या रूमेटॉइड अर्थराइटिस या ऑस्टियोआर्थराइटिस, तो ऐसी कंडीशन को ये ठीक करने का काम करती है। आपके जो बाल झड़ रहे हैं, आपकी इम्यूनिटी वीक हो गई है, आपके नाखून हैं, आपके दांत हैं वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर होते जा रहे हैं, उसको ये मजबूत करती है। आपके जो मसल्स होते हैं, जो जिम वाले व्यक्ति होते हैं जो मसल्स को शेप एंड साइज में लाना चाहते हैं, तो ऐसी कंडीशन में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ साथ ये आपके अंदर जो थकान, कमजोरी सी महसूस रहती है हर समय, ये उसको दूर करने का काम करती है। फ्रेंड्स, चलिए बात करते हैं कि ये जो विटामिन D3 है ये कैसे यूज करनी चाहिए, इसकी डोजेस क्या होती हैं। तो फ्रेंड्स, ये आपको सिर्फ हफ्ते में 1 टैबलेट यूज करनी है। खाना खाने के जस्ट बाद आप इसको ले सकते हैं और इस तरह से आप जो भी दिन डिसाइड करेंगे, यानी कि आप मंडे को ले रहे हैं तो हमेशा आपको मंडे को लेनी है, संडे ले रहे हैं तो आपको हमेशा संडे को लेनी है। इस तरह से डे फिक्स करके इस टैबलेट को लेना होता है। इसको आप 2 से 3 महीने तक यूज कर सकते हैं। इससे ज्यादा अगर आप यूज करेंगे तो आपकी बॉडी में नोजिया, वॉमिटिंग या कॉन्स्टिपेशन की समस्या देखने को मिल सकती है। इसके साथ साथ आपकी बॉडी में जो विटामिन D3 का लेवल है वो यूरिन में या ब्लड में बढ़ जाता है, जिससे भी आपको कुछ समस्याएं हो जाती हैं। तो ये कुछ इसके सामान्य से साइड इफेक्ट हैं। लेकिन अगर आप इसको नेचुरल वे में यूज करना चाहते हैं तो इसका सबसे बढ़िया स्रोत है सूर्य की किरणें, यानी कि धूप, जो कि सुबह की पहली किरणें होती हैं वो आपको लेनी होती हैं। आप सुबह सुबह डायरेक्ट धूप में 15 से 20 मिनट या आधा घंटा बैठ सकते हैं, जिससे आपको विटामिन D3 की जो कमी है वो पूरी हो सकती है। लेकिन आजकल की ये भागदौड़ भरी जिंदगी में हमारी लाइफ स्टाइल इतनी बिजी हो गई है कि हमें इतना समय नहीं मिलता है। हम घर से ऑफिस, ऑफिस से घर जाते हैं और ऑफिस में भी अंदर बैठते हैं, AC में बैठते हैं, जिससे हमारी धूप से संपर्क नहीं हो पाता और फिर हमें विटामिन D3 नहीं मिल पाती है। तो आप इस टैबलेट का भी यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको इस टैबलेट के बारे में पूरी जानकारी मिली। दोस्तों, ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, इंफॉर्मेटिव लगा हो, तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों एक और ऐसे हेल्पफुल वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।